भजन संहिता 92 शाम्स 92। यहोवा का धन्यवाद करना भला है। हे परम प्रधान, तेरे नाम का भजन गाना। ए शाम ऑफ अ कैंटिकल ऑन द सबथ डे, इट इज़ गुड टू गिव प्रेज टू द लॉर्ड एंड टू सिंग टू थाई नेम, ओ मोस्ट हाई। प्रातः काल को तेरी करुणा और प्रति रात तेरी सच्चाई का प्रचार करना। टू शीव फॉर थाई मर्सी इन द मॉर्निंग एंड थाई ट्रूथ इन द नाइट। 10 तार वाले सारंगी बाजे पर और वीणा पर गंभीर स्वर से गाना भला है। अपॉन एन इंस्ट्रूमेंट ऑफ 10 स्ट्रिंग्स, अपॉन द जाल्ट्री विद अ कैंटिकल अपॉन द हार्प। क्योंकि हे यहोवा, तूने मुझको अपने काम से आनंदित किया है और मैं तेरे हाथों के कामों के कारण जय जयकार करूँगा। फॉर दाउ हैस्ट गिवन मी, ओ लॉर्ड, अ डिलाइट इन थाई डूइंग्स एंड इन द वर्क्स ऑफ थाई हैंड्स आई शैल रिजॉइस। हे यहोवा, तेरे काम क्या ही बड़े हैं, तेरी कल्पनाएं बहुत गंभीर है। ओ लॉर्ड, हाउ ग्रेट आर थाई वर्क्स, थाई थॉट्स आर एक्सीडिंग डीप। पशु समान मनुष्य इसको नहीं समझता और मूर्ख इसका विचार नहीं करता। द सेंसलेस मैन शॉल नॉट नो, नॉर विल द फूल अंडरस्टैंड दीज थिंग्स। कि दुष्ट जो घास की नाई फूलते फलते हैं और सब अनर्थकारी जो प्रफुल्लित होते हैं, यह इसलिए होता है कि वे सर्वदा के लिए नाश हो जाएं। When the wicked shall spring up as grass and all the works of iniquity shall appear, that they may perish forever and ever। परंतु हे यहोवा, तू सदा विराजमान रहेगा। But thou, O Lord, art most high for evermore। क्योंकि हे यहोवा, तेरे शत्रु नाश होंगे, सब अनर्थकारी तितर बितर होंगे। For behold thy enemies, O Lord, for behold thy enemies shall perish, and all the workers of iniquity shall be scattered। परंतु मेरा सींग तूने जंगली सांड का सा ऊंचा किया है, मैं टटके तेल से चुपड़ा गया हूँ। But my horn shall be exalted like that of the unicorn, and my old age in plentiful mercy। और मैं अपने द्रोहियों पर दृष्टि करके और उन कुकर्मियों का हाल मेरे विरुद्ध उठे थे सुनकर संतुष्ट हुआ हूँ। माई आई ऑल्सो हैथ लुक डाउन अपॉन माई एनिमीज, एंड माई ईयर शैल हियर ऑफ द डाउनफॉल ऑफ द मैलिग्नेंट दैट राइज अप अगेंस्ट मी। धर्मी लोग खजूर की नाई फूले फलेंगे और लबानन के देवनार की नाई बढ़ते रहेंगे। द जस्ट शैल फ्लोरिश लाइक द पाम ट्री, ही शैल ग्रो अप लाइक द सेडार ऑफ लिबानस। हे यहोवा के भवन में रोपे जाकर हमारे परमेश्वर के आंगनों में फले फूलेंगे। दे दैट आर प्लांटेड इन द हाउस ऑफ द लॉर्ड शैल फ्लरिश इन द कोर्ट ऑफ द हाउस ऑफ आवर गॉड। वे पुराने होने पर भी फलते रहेंगे और रस भरे और लहलहाते रहेंगे। दे शैल स्टिल इंक्रीज इन अ फ्रूटफुल ओल्ड एज एंड शैल बी वेल ट्रीटेड। जिससे यह प्रकट हो कि यहोवा सीधा है, वह मेरी चट्टान है और उसमें कुटिलता कुछ भी नहीं। दैट दे मे शीव दैट द लॉर्ड आवर गॉड इज राइटियस एंड देयर इज नो इनक्विटी इन हिम। भजन संहिता 93 शाम्स 93। यहोवा राजा है, उसने महात्म का पहरावा पहना है। यहोवा पहरावा पहने हुए और सामर्थ्य का फेटा बांधे है, इस कारण जगत स्थिर है, वह नहीं टलने का। द लॉर्ड हैथ रेंड, ही इज क्लॉथ्ड विद ब्यूटी। द लॉर्ड इज क्लॉथ्ड विद स्ट्रेंथ एंड हैथ girded himself। फॉर ही हैथ established द वर्ल्ड, which shall not be moved। हे यहोवा, तेरी राजगद्दी अनादिकाल से स्थिर है, तू सर्वदा से है। थाई थ्रोन इज प्रिपेयर्ड फ्रॉम ऑफ ओल्ड, दाउ आर्ट फ्रॉम एवरलास्टिंग। हे यहोवा, महानदों का कोलाहल हो रहा है, महानदों का बड़ा शब्द हो रहा है, महानद गरजते हैं। द फ्लड्स हैव लिफ्ट अप, ओ लॉर्ड, द फ्लड्स हैव लिफ्टेड अप देयर वॉइस, द फ्लड्स हैव लिफ्टेड अप देयर वेव्स। महासागर के शब्द से और समुद्र की महातरंगों से विराजमान यहोवा अधिक महान है। विद द नॉइज ऑफ मैनी वाटर्स वंडरफुल आर द
surges of the sea, wonderful is the Lord on high. तेरी चितौनियाँ अति विश्वास योग्य हैं। हे यहोवा, तेरे भवन को युग युग पवित्रता ही शोभा देती है। Thy testimonies are become exceedingly credible. Holiness becomes thy house, O Lord, unto length of days. हे यहोवा,